सूखी खांसी के सबसे बढ़िया घरेलू नुस्खे। आजकल लोगों को स्वास्थ्य से जुड़ी कई समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है, जिसमें से सूखी खांसी एक आम बीमारी बनती हुई नजर आ रही है। आयुर्वेदिक चिकित्सा में आपको हर बीमारी का इलाज मिलेगा, जिसमें से सूखी खांसी का उपचार भी इसमें दिया हुआ है। अगर आपको भी कई दिनों से सूखी खांसी आ रही हो तो उसे नजरअंदाज ना करें। सूखी खांसी के कई कारण हो सकते हैं, जैसे कि वायरल इन्फेक्शन, सर्दी, फ्लू, धूम्रपान या अन्य रोग जैसे अस्थमा, टीबी या फेफड़ों का कैंसर आदि। सूखी खांसी के लिए अगर आप चाहे तो कुछ घरेलू उपचार अपना सकते हैं। यह किफायती भी है और इसका कोई साइड इफेक्ट भी नहीं होता। आइए जानते हैं इसके बारे में। 1 चम्मच शहद। शुद्ध शहद में ऐसे एंजाइम होते हैं जो आपको कब्ज से राहत दिलाते हैं। सूखी खांसी को दूर करने के लिए आपको दिन में 1 चम्मच शहद 3 बार लेना होगा। गर्म पानी से गरारा करना। जब आप नमक मिले पानी से गरारा करते हैं तो गले का दर्द और खांसी तुरंत ही गायब हो जाती है। 1 गिलास गर्म पानी में 1 चम्मच नमक मिलाकर सुबह शाम गरारा करने से आराम मिलता है। काली मिर्च को पीसकर घी में भूनकर खाने से गले को आराम मिलता है। तुलसी, काले मिर्च और अदरक की चाय खांसी में सबसे अच्छी मानी जाती है। तुलसी के पत्तों को पीसकर रस निकाल ले, फिर उसमें अदरक और शहद मिलाकर ले। अदरक को पानी में अच्छी तरह से उबाल ले, फिर उसमें 2 चम्मच शहद मिलाकर दिन में 3 बार पिए। हल्दी। आधा कप पानी उबाले, उसमें 1 छोटा चम्मच हल्दी और 1 छोटा चम्मच पीसी काले मिर्च का मिक्स करें। आप चाहे तो इसमें दालचीनी की 1 छड़ी भी डाल सकते हैं। इसे उबाले और फिर धीरे धीरे तब तक पिए जब तक आपको आराम न मिल जाए। नींबू। 2 चम्मच नींबू के रस में 1 चम्मच शहद मिक्स करें। इसे दिन में कई बार लें, इससे गले की खराश दूर होगी। लहसुन। यह एंटीबैक्टीरियल होता है जो गले की खांसी को तुरंत ही गायब कर देगा। 1 कप में 2 या 3 लहसुन की कलियों को उबाले, जब पानी हल्का ठंडा हो जाए तब इसमें शहद मिलाकर पिए। प्याज। आधा चम्मच प्याज के रस में 1 छोटा चम्मच शहद मिक्स करें और इसे दिन में 2 बार लें।